अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम बैक। फाइनली हमारा जो नया पीसी बिल है साइबरपंक 2077 से रिलेटेड, यानी कि एक कस्टम पीसी जो कि कम्प्लीटली थीम पे बेस्ड है, जो कि गेम थीम है। ठीक है, 2020 के स्टार्टिंग से जो हमारे पास काफी ज्यादा ट्रेलर्स आ रहे थे कि भाई अभी जाके रिलीज होगी एंड फाइनली साइबरपंक 10 तारीख को रिलीज हो चुकी है। अब साइबरपंक गेम रिलीज हो या ना हो, उससे मेरा क्या रास्ता वो बता देता हूँ। तो जैसा कि मैंने लास्ट टाइम वीडियो अपलोड किया था, आई थिंक 20,000 रुपीज की वीडियो बनाई थी एंड उसी के नीचे मुझे एक भाई ने कमेंट किया कि यार फाइनली हमारे पास जो गेम है वो आ चुकी है एंड उसी से रिलेटेड एक पीसी बिल बना दो। तो यार आज की वीडियो में जो पीसी बिल है वो लगभग 1080p लेवल की गेमिंग करा देगा आपको। साइबरपंक की ही बात करूं, 1080p लेवल पे मीडियम टू हाई सेटिंग्स पे आप इजीली 40, 50, 60 FPS तक गेन कर सकते हैं। पहले बता दूं बहुत ज्यादा हैवी गेम है, ठीक है, बहुत ज्यादा हैवी। नॉर्मल पीसी जो है 2GB ग्राफिक कार्ड वाले बहुत मुश्किलों से चला रहे हैं। GTX 660 Ti बहुत मुश्किलों से मतलब फंस के चल रही है उसके अंदर गेम, ठीक है। बट फिर भी हम जो आज पीसी बिल करने वाले हैं 50,000 रुपए का होने वाला है एंड इसके अंदर केसिंग लाइक फुल थीम भी वही वाला होगा एंड साथ साथ में जो परफॉर्मेंस मिलने वाली वो भी काफी ज्यादा अमेजिंग होने वाली है। ओके गाइस, तो पीसी के केस में सबसे पहले जो कंपोनेंट हमने जाहिर सी बातें डिस्कस करना है वो है हमारा प्रोसेसर। एंड प्रोसेसर के केस में हमने जो है इधर इंटेल की तरफ से आने वाला Core i5 थर्ड जनरेशन का प्रोसेसर यूज करना है, जो कि 3570K होना चाहिए। के वर्जन जो है काफी ज्यादा आसानी से मिल भी जाता है मार्केट में एंड काफी ज्यादा जो है परफॉर्मेंस में डिफरेंस आ जाता है के वर्जन एंड नॉन के वर्जन वाले में। तो बता दूं i5 3570K में 4 कोर्स मिल जाते हैं, 4 थ्रेड्स मिल जाते हैं हमें। उसके अलावा जो डिटेल्ड स्पेक्स है वो आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे होंगे या आप डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक से जो है जाके विजिट भी करके देख सकते हैं सारे स्पेक्स इसके। बट जो है ऊपर से बताऊं तो इसकी जो प्राइस है वो हमारे पास लगभग 6,500 से 7,000 रुपए के दरमियान में इजीली मिल जाता है। इसी के बाद इसको लगाने के लिए हमें एक मदरबोर्ड की जरूरत पड़ेगी, जो हमने ले लेना है H61। तो H61 स्टैंडर्ड मदरबोर्ड से बहुत फर्क लगता है, ठीक है। H61 में एक तो ये बात है कि आपके पास अपग्रेडेशन की सहूलत मौजूद होती है, ठीक है। आप i7 सेकंड जेन, थर्ड जेन, i5 थर्ड सेकंड और i3 सेकंड जेन सारों को जो है लगा सकते हैं, सेकंड और थर्ड जनरेशन वाले प्रोसेसर्स को। उसके अलावा जो है H61 हमें जो है बहुत महंगा भी नहीं मिलता, लगभग 2-3 हजार रुपए का मिल जाता है। 2500-3 हजार रुपए के अंदर हर मार्केट से ऑफलाइन ऑनलाइन किसी से भी आपने जो है 3 हजार रुपए के अंदर H61 वो पकड़ लेना है। अब इसी की बात कर लेते हैं हमारे पास रैम की। तो रैम के केस से हमने जो है 12GB की रैम यूज करनी है, क्योंकि 8GB रैम मुझे नहीं लगता कि इस गेम को चलाने के लिए एनफ होगी। लाइक एक हफ्ता 2 हफ्ता चली जाएगी, बट जाहिर सी बात है अभी गेम रिलीज हुई है 10 को, तो लाइक जनवरी तक जो है इसमें लगातार अपडेट्स आती रहेंगी एंड उसकी वजह से जो है गेम्स हैवी होती रहेगी। तो उसकी वजह से जो हमने 12GB की रैम यूज कर लेनी है। नॉर्मली बताऊं तो उधर 8GB मिनिमम लिखा हुआ है आई थिंक रिक्वायरमेंट्स में, बट फिर भी मैंने जो है 12GB की रैम यूज कर लेनी है, क्योंकि हमारा बजट जो है काफी अच्छा है 50,000 रुपीज। तो लगभग 12GB रैम जो है इस वक्त पाकिस्तानी मार्केट में 6,000 रुपए के आसपास मिल रही है। एंड बता दूं DDR3 की रैम है, DDR4 की रैम i5 थर्ड जनरेशन ये सपोर्ट नहीं करता। उसी के बाद स्टोरेज डिवाइस की बात करें तो इधर हमने सिर्फ और सिर्फ हार्ड डिस्क यूज की है। कौन बनता है इस पीसी का, बट फिर भी हमारा जो बजट था वो बैलेंस करके जो है हमारे पास ये बने। बाद में बताऊंगा SSD किस तरह से यूज कर सकते हैं, बट इस वक्त जो है हमने हार्ड डिस्क चूज करनी है, जो कि लगभग 1 TB की हार्ड डिस्क होगी, जो कि हमें इजीली 4,000 रुपए के आसपास मिल जाती है। नॉर्मली बताऊं 3500 तक भी आ जाती है, बट फिर भी अच्छी कंडीशन में जो है 4,000 रुपए के अंदर आपने 1 TB की हार्ड डिस्क यूज कर लेनी है। अब इसी के बाद हम बात कर लेते हैं इन सारों को पावर देने के लिए पावर सप्लाई की। तो पावर सप्लाई के केस में जो है हमने इधर 500 वाट्स की पावर सप्लाई यूज करनी है, जो कि इजीली आपको लगभग 4,000 रुपए के आसपास मिल जाएगी। अब मैं पिछले पीसी बिल में 500 वाट्स की जो पावर सप्लाई थी वो मैं 2,000 रुपए की भी खरीद के लाया था, मतलब कि बताया था मैंने 2,000 रुपए की। दोनों में फर्क इतना है कि वो जो थी बिल्कुल लोकल टाइप की थी, लाइक गेमिंग थी। बेशक उसमें जो है 6 पिन वाले पावर कनेक्टर में मिल जाते हैं, बट उसके अंदर जो कैपेसिटर वगैरह यूज करते हैं या ट्रांजिस्टर वगैरह यूज करते हैं वो उतने ज्यादा हैवी नहीं होते, कैपेबल नहीं होते अच्छे परफॉर्मेंस के लिए। बट जितना बजट है जाहिर सी बात है हम वही लेंगे, वरना तो 16-16 हजार रुपए की सिर्फ पावर सप्लाई मिलती है। लेकिन इस बजट को देखते हैं हमने 4,000 रुपए की पावर सप्लाई लेनी है, जो कि 500 वाट्स वाली होनी है। सो फाइनली इधर हमारा जो पीसी है वो तैयार हो चुका है। इधर हमारी 2 चीजें रह गई है, एक केसिंग एंड सेकेंडली हमारा ग्राफिक कार्ड रह गया। अभी केसिंग के केस में हमारे पास जो है तो तकरीबन 6,000 रुपए का बजट मैंने केस के लिए अलग किया, क्योंकि 6,000 रुपए के अंदर हमारा जो एक कस्टम केस बन जाएगा। इसके अंदर RGB नहीं होने वाला, बट किस तरह से बनेगा वो मैं आपको बता देता हूँ। 6,000 रुपए के अंदर आपकी जो केसिंग बननी है उसके अंदर एक टेम्पर्ड ग्लास वाला साइड पैनल होगा। फ्रंट पे जो है 3 फैंस होंगे नॉन RGB येलो कलर के, आप लगवा सकते हैं ताकि आपको साइबरपंक वाला जो थीम है वो मिल सके। उसके अलावा जो है आपको अंदर एक LED स्ट्रिप लग जाएगी, येलो कलर हो तो ज्यादा बेहतर है, और उसके अलावा जो कलर वो आप पे डिपेंड करता है। बट मेरे से काफी ज्यादा लोग पूछते हैं कि यार कस्टम केसिंग है क्या सीन है,
तो लगभग 5-6 हज़ार रुपये तक जो है 5,000 तक जो है नॉन RGB बन जाती है और फिर 7-8 तक जो है RGB वगैरह फैंस के साथ बन जाती है। बट फिर भी मैंने इसके लिए जो है तो 6,000 रुपये के अंदर अंदर आपने 3 फैंस के साथ, 3 फ्रंट पे, एक बैक रेयर फैन के साथ, ठीक है, 4 फैंस टोटल होंगे, साइड पे ग्लास पैनल होगा एंड फुल ATX मदरबोर्ड को सपोर्ट करने वाला एक केसिंग जो है वो आपको मिल जाएगी लगभग 6,000 रुपए के आसपास इजीली। अब यहाँ तक का जो पीसी आपका वो 28,000 रुपीज के अंदर अंदर बन जाएगा। पीछे हमारे पास 22,000 रुपए रह गए हैं एंड अगर आप मार्केट जाए तो मार्केट में आपको पता लगेगा कि भाई RX 570 20 to 22,000 रुपीज के आसपास ही मिल रहा है, यानी कि 20 का भी कोई दुकानदार दे रहा है, ठीक है, 22 का भी दे रहा है, 24 का भी दे रहा है। तो अगर आपको 20 का मिले तो आप 2,000 रुपए की साथ में बैक प्लेट बनवा सकते हैं साइबरपंक की कस्टम वाली। एंड अगर आपको 22 में ही मिले तो कोई मसला नहीं, भाई हमने गेम ही खेलनी है। बट एक बात इधर बता दूं कि अगर आप SSD लगाना चाहते हैं अपनी इस पीसी में तो फिर आपको जो है अपनी केसिंग को जो है तो डिसेंट वाली केस लेनी पड़ेगी एंड साथ में जो है फिर जाके आपके पास 3,000 रुपये एक्स्ट्रा रह जाएंगे। 3,000 रुपये के अंदर अंदर तब जाके आपको जो है SSD मिलनी है। SSD आप इस बजट में रहते हुए आपको कोई ना कोई कंपोनेंट जो है उसको डिक्रीज करना ही पड़ता, तो मैंने इसलिए जो है केसिंग को जो है अदला बदली कर दी, यानी कि अगर आप केसिंग कम करते हैं, केसिंग डिसेंट लेते हैं, तब जाके आपको जो है एक SSD मिलेगी, वो भी 128 GB की या मे बी 256 GB की। 6,000 रुपये की वो नहीं मिलने वाली, ठीक है, 6,000 रुपये की ही है केसिंग जो है, वहाँ फिर हमारे बजट बनेगा ही नहीं। तो इसलिए केसिंग में से जो है 3,000 रुपये या 3,500 रुपये हम बचा के एक अदद SSD ले सकते हैं। तो फाइनली इधर हमारा जो पीसी बिल्ड है वो फाइनली तैयार हो चुका है। 22,000 रुपीज़ का हमने ग्राफिक कार्ड ले लिया एंड 28,000 रुपीज़ का हमारा जो है बाकी का फुल CPU आया है। एक बार दोबारा से बता दूं कि इसमें 12 GB रैम जो है आई नो ज़्यादा है, ठीक है, एंड उसके अलावा 1 TB हार्ड डिस्क जो अगर आपको 500 GB हार्ड डिस्क तक जाते हैं फिर आपको 60 GB वाली SSD भी मिल सकती है। अगर आप केसिंग में थोड़ा डिसेंट चले जाते हैं तो फिर आपको 128 GB की SSD भी इजीली देखने को मिल सकती है। दैट डिपेंडिंग ऑन यू। मेरा काम था बताना आप लोगों को, ठीक है, मैं नहीं खरीद के ला रहा ये CPU क्योंकि मेरे पास मेरा है। तो बस यार आज के पीसी बिल्ड के लिए इतना ही। मैं इंशाल्लाह आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर, बाय बाय एंड अल्लाह हाफिज़।